बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट मारी आसुची पश्चिमा झड़ प्रबल वर्षा सह बहिब पवन वर्षार भिजिब होली कालीठू राज्य में बदल पाग आसंता 3 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा पवन नहीं सतर्क सूचना घटपति 30 रु 50 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन तातरू मिल सामान्य आश्वस्ति आउ सेपटे वर्षा पर पुणी हेब निया वर्षा आकाशरू खसब खंड खंड निया घर बाहर बना। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान भिडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज होली में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना होली में प्रबल वर्षा नहीं रही संभावना आईएमडी अनुसार 7 मार्च में पश्चिम मध्य प्रदेश विदर्भ उत्तर मध्य महाराष्ट्र एवं मराठवाड़े वर्षा बास अनेक स्थान में प्रबल वर्षा संभावना रही तेज आगामी 2 दिन में उत्तर पश्चिम भारत में वर्षा सह 20 रु 40 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन पवन झटका 40 रु 50 किलोमीटर हो पारे। आईएमडी सूचना मुताबक झारखंड गंगीय पश्चिमबंग और ओडिशा प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभव रही जदिव राजस्थान पश्चिम मध्य प्रदेश गुजरात मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में अलग अलग स्थान में वर्षा होगा संभव रही अन्यपक्षे ओडिशा रे आहरी कलबल करिबो ताती राज्य में बढ़िबो तापमात्रा आसंता 5 दिन जाए राज्यर दिन तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 रु 3 डिग्री अधिक रही पारे केउटी मुसळ धारारे वर्षा कचाड़िबो तो आउ केउठी ताती तेबे एने आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछि पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्यर किछि अभ्यंतरीण जिले में 7, 8 और 9 तारिख हालकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबाकु थिबा बेले किछि जिले में प्रबल अति प्रबल जहाँकि मुसळ धारारे वर्षी परे बोली आकलन करिछि विभाग तेबे पाणीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार आसंता 7 तारिख झारसुगुड़ा संबलपुर सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज जिले में बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार आशंका रही 8 तारिख और 9 तारिख अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग विभाग।